वैसे तो दोस्तों पेट की शुद्धि के लिहाज से डकार आना अच्छी बात है, लेकिन जब ये चीज हद से ज्यादा बढ़ जाती है तो वो शर्मिंदगी का कारण भी बन जाती है। बार बार डकार आने का मतलब है कि आपके पेट में ज्यादा मात्रा में हवा भर गई है, या फिर आपके पेट के ऊपरी भाग में अल्सर या एसिडिटी की परेशानी हो सकती है। जब लगातार आपको डकार आने लगता है तो समझ नहीं आता कि इसे कैसे रोका जाए। आज हम आपको इस समस्या से निजात दिलाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खे बता रहे हैं। डकार आने पर इलायची डालकर गर्मा गर्म चाय बनाकर पीने से तुरंत राहत मिलती है। इलायची की चाय पीने से डकार आने की समस्या से जल्दी छुटकारा मिल जाता है। यदि लगातार डकार आए तो थोड़ा थोड़ा कर ठंडा पानी पिएं। ऐसा करने से तुरंत ही डकार आनी बंद हो जाती है। सौंफ पेट से संबंधी सभी बीमारियों के लिए लाभदायक होती है। इसके सेवन से पेट में वायु की शिकायत खत्म होती है। सौंफ का रस और गुलाब जल बराबर मात्रा में मिलाकर पीने से हिचकी और डकार आनी बंद हो जाती है। अगर आपको लगातार डकार आ रही है तो आप धनिया की पत्ती को चबा लें। इससे जल्दी डकार आनी बंद हो जाएगी। डकार आने पर अदरक को घिसकर उसका रस या अदरक को चाय में डालकर पीने से लाभ होता है। आप चाहें तो अदरक के रस में शहद मिलाकर भी पी सकते हैं। पुदीने का सेवन करने से पेट सही रहता है। पुदीने की तासीर ठंडी होती है। लगातार डकार आने पर पुदीने की पत्तियों की चाय बनाकर पिएं। इससे आपको जल्दी ही आराम मिलेगा। डकार आना एक वायु विकार है और वायु विकार में सोडा पीना फायदा करता है। सोडा एसिडिक होता है और कुछ एसिडिक पीने से पेट में बनी गैस ठीक हो जाती है। नींबू का रस भी लगातार डकार आने की समस्या को ठीक करता है। ठंडा दूध पीने से एसिडिटी की समस्या से राहत मिलती है। लगातार हिचकी या डकार आने पर ठंडा दूध पीना फायदा करता है। ठंडे दूध को धीरे धीरे पीने से डकार आनी बंद हो जाती है। इसी तरह और भी हेल्दी और ब्यूटी टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें।